राधे राधे एवरीवन, वेलकम टू माय न्यू मिनी व्लॉग। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का व्लॉग। और व्लॉग में मैंने ऐसा कुछ आज खास नहीं बनाया है, जस्ट बिकॉज ऑफ आज है 31 दिसंबर। तो मैंने कहा आज बच्चों का कुछ एंटरटेन करते हैं बच्चों को। तो बस बच्चों के लिए यहाँ पे थोड़ा सा छोटी सी पार्टी की थी और यहाँ पे जो है बच्चे डांस कर रहे हैं। और उसके बाद घर का काम किया। मैंने कहा यही सब आपको दिखाते हैं, आप लोग भी थोड़ा एंजॉय कीजिएगा। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। और बस ये सब किया। और आप सबको एडवांस में हैप्पी न्यू ईयर। और एडवांस में क्या, आज जब ये वीडियो जाएगा, आज 1 जनवरी है, तो इसलिए आप सभी को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं, हैप्पी न्यू ईयर। बदमाश जो मैं न जानता तो मुझे सब हो गया दिन से दूसरी रातें भी मेरा चैन खो गया। They want it? तो चलिए मिलते हैं अब नए व्लॉग के साथ। नए साल में कुछ नया करते हैं। तब तक के लिए गुड नाइट एवरीवन एंड टेक केयर, बाय बाय। सभी अपना नव वर्ष बहुत अच्छे से मनाइएगा और बहुत सारी आपको दोबारा से नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं।
यहाँ पर खांसी के लिए काढ़ा बना रही हूँ। अजवाइन, काली मिर्च, लौंग और गुड़ लिया है और पानी में अदरक डालकर इसको पका लिया है अच्छे से। उसके बाद थोड़ा ठंडा करके बच्चों को दे दूँगी, उससे काफ़ी आराम आता है। आप